हेलो फ्रेंड्स, मैं सोनम और स्वागत करती हूँ मेरे चैनल में। तो फ्रेंड्स, आज हम लोग बनाने वाले हैं चिकन कोरमा हमारे सीजी स्टाइल में। तो देख के आपको पता चल रहा है कितना स्वादिष्ट बना है ये। तो चलिए फिर बनाते हैं। फिर तो सबसे पहले एक कढ़ाई लेंगे और उसमें तेल गरम करने के लिए रख देंगे। ये 2 चम्मच तेल है। उसके बाद चिकन डाल देंगे। यहाँ पे मैंने आधा केजी चिकन लिया है। उसके बाद चिकन को मिला लेंगे तेल में अच्छे से। उसके बाद नमक डाल देंगे आधा चम्मच और आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे। अब इन्हें भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरह से मिक्स हो गए हैं। अब करीबन 5 मिनट तक हम लोग ढक्कन लगा के पकने देंगे। 5 मिनट बाद देखेंगे चिकन ऑलमोस्ट पक चुकी है। ये बाहर निकाल लेंगे। उसके बाद बचे हुए तेल में प्याज, अदरक, लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। इन्हें भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इन्हें जब तक पकाएंगे जब तक ये तेल छोड़ने ना लगे। हमारे मसाले अच्छी तरह से भून चुके हैं। उसके बाद सारे सूखे मसाले डाल देंगे। यहाँ पे 2 चम्मच धनिया पाउडर, 2 चम्मच मिर्ची पाउडर, उसके बाद आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे और आधी चम्मच नमक डाल देंगे। गैस को बंद कर देंगे। हमारी सब्जी तैयार है और ये देखिए सब्जी बनकर तैयार हो चुकी है। कितनी लजीज दिख रही है। तो मुंह में पानी आ गया ना आपका। अगर अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।